কৰি আছে আশা কৰো সকলোৰে ভাল আৰু আজি আমি আহিছো এটা বিশেষ ঠাই আৰু আপোনালোককো দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিম গতিকে মই ভিডিওটো আৰম্ভ কৰিলো সো মই দীপ্তি আপোনালোক সকলোকে আমাৰ অন্য এটি ভিডিওলে স্বাগতম জনাইছো ৱেলকাম বেক টু আৱাৰ চেনেল মিষ্টাৰ এণ্ড মিছেছ ডেকা আৰু আশা কৰিলো আপোনালোকে ভিডিওটো চাই নিশ্চয় ভাল পাব আৰু শেষলৈকে চাব আৰু শেষত জনাবলৈ নাপাহৰিব যে ভিডিঅ'টো চাই কেনেকুৱা পালে তেনেহ'লে ব'লক আজিৰ ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ কি খবৰ মিষ্টাৰ ডেকা একদম তিৰংগা লগাই আহিছা নেকি আজি দেখুৱা 15 আগষ্ট স্পেচিয়েল সো গাইজ আজি আমি আহিছোঁ ভৰতপুৰত আৰু ভৰতপুৰত প্ৰথমে আমি সোমাইছোঁ দিগ পেলেচ এইটো জয়ল মহল বুলিও কয় আৰু জাট ৰজাসকলৰ এইটো এটা বিশেষ মহল গতিকে আমি এতিয়া গাইড ল'বলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ যাতে গোটেইখিনি ডিটেইলছ আমি গম পাওঁ কাৰণ আমিও প্ৰথম আহিছোঁ যিহেতু গোটেইখিনি কথা নাজানো গতিকে গাইডৰ কাৰণে আমি ৱেইট কৰি আছোঁ সো আপোনালোককো যিমানখিনি পাৰোঁ দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিম এয়া ইয়াত টিকেট ল'লে নেকি আজি ফ্ৰী হয় তো আমি আজি ভালেই হ'ল এনেই টিকেট আছে টিকেটৰ ইয়াতে দিয়া আছে মই দেখাই দিছোঁ আপোনালোকক এনেই 25 টকা আৰু বিদেশী পৰ্যটকৰ কাৰণে 300 টকা আৰু আজি 15 আগষ্ট কাৰণে ফ্ৰী হয় এয়া চাওক সো এয়া আমি এতিয়া ভিতৰলৈ গৈ আছোঁ আৰু আমি গাইড পাই গ'লোঁ আৰু এতিয়া আপোনালোককো গোটেইখিনি জনাবলৈ চেষ্টা কৰিম আপোনালোকে ভিডিঅ'টো চাই থাকিব আৰু মাজে মাজে অকণমান হিন্দী ক'ম যাতে সকলোৱে চাব পাৰে নহ'লে আমাৰ ইয়াৰে ফ্ৰেণ্ডখিনিয়ে বহুত আপত্তি কৰে যে অসমীয়া বুজি নাপায় কি কৈ আছোঁ সো চবে ৰিকুৱেষ্ট কৰে অকণমান হিন্দী ক'বলৈ সো অকণমান হিন্দী ক'ম মাজে মাজে আপোনালোকে বেয়া নাপাব আৰু ইয়াৰ ভিতৰত সোমালোঁ আমি इसमें ज्यादातर भवनों के नाम भगवान के नाम पे रखे हुए हैं महाराज सुरमल एंड बदन सिंह जो थे कृष्ण के बड़े भक्त हुआ करते थे तो जैसे कि ये सावन भवन हो गया गोपाल भवन हो गया उस तरफ भादो भवन हो गया सावन भादो और ये गोपाल भवन नीचे ये पैलेस जो है ऐसे फाउंटेनों के लिए फेमस है ऐसे इसमें लगभग 2000 फाउंटेन्स हैं जो आज की डेट में भी बिना इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के चलाए जाते हैं वो भी कलरफुल ये साल में 2 ही बार चलाए जाते हैं एक तो यहाँ इसी भादो के माह में फेस्टिवल होता है तब चलते हैं एक फरवरी के माह में चलते हैं बाकी एनी टाइम ये जो है बंद रहते हैं इस बिल्डिंग का जो आप स्टोन देख रहे हो उसे सेंड स्टोन के नाम से जाना जाता है बदवा पत्थर ये बंसी फायरफुट का है अगर इसे पानी मिलता रहेगा तो इसमें जान बनती रहेगी पानी नहीं मिलेगा तो ऑटोमेटिक क्रैक होने लग जाता है इसलिए इसका एक मंजिल जो है हमेशा पानी में डूबा रहता है वो पानी में डूबा है वो पानी में डूबा रहता है जो है गोपाल भवन जो है हम इसे बैक साइड से देखते हैं तो ये 4 मंजिल नज़र आता है लेफ्ट और राइट साइड से 2 मंजिल नज़र आता है फ्रंट इसका 1 मंजिल नज़र आता है पहले जो है 45 एकड़ में सामने जो आप देख रहे हो महाराज का फ्रूट गार्डन है वो 14 एकड़ वो भी ऐसा সো গাইজ এইখিনিতে মই এটা কথা ক'ব বিচাৰিম যেতিয়া আমি ৰাজস্থানৰ প্লেন কৰোঁ বা আপোনালোকে ৰাজস্থানত ফুৰিব আহিবলৈ প্লেন কৰে তেতিয়া আপোনালোকে খালি জয়পুৰ যোধপুৰ উদয়পুৰ জয়সলমাৰ এইবিলাক প্লেচ আমি চাৰ্চ কৰোঁ বা এইবিলাক প্লেচ আমি ভিজিট কৰোঁ কিন্তু এইবাৰ যদি কোনোবাই প্লেন কৰে তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে এবাৰ গুগলত চাৰ্চ কৰি চাব ভৰতপুৰ ৰাজস্থানৰ এটা ফেমাছ টুৰিষ্ট পইণ্ট হয় যাত ৰজাসকলৰ সাম্ৰাজ্য আছিল এই ভৰতপুৰতে গতিকে আপোনালোকে যদি ৰাজস্থানত কেতিয়াবা ফুৰিবলৈ আহে তেতিয়াহ'লে ভৰতপুৰ এবাৰ নিশ্চয় ভিজিট কৰিব খুব সুন্দৰ প্লেচ এদিনতে চোৱা সম্ভৱেই নহয় ইয়াত ইমানখিনি
পইণ্ট আছে, গতিকে আমিও হয়তো গোটেইখিনি চাব নোৱাৰিম, যিমানখিনি পাৰোঁ সেইখিনি চাবলৈ চেষ্টা কৰিম, লগতে আপোনালোককো দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিম, গতিকে ভিডিঅ'টো শেষলৈকে চাই থাকিব। दूसरी पीढ़ी महाराज सूरजमल जो 1756 से लेके 1763 तक का शासन रहा था, और तीसरी पीढ़ी रही थी महाराज जवाहर सिंह जो 1763 से लेके 1768 तक का शासन रहा था। ये तीन राजा अपने टाइम के इतने दबंग रहे थे, ना तो यहाँ कभी ब्रिटिश कंपनियों का शासक होने दिया, ना ही यहाँ कभी मुगल बादशाहों का शासक होने दिया, इसलिए इस भरतपुर डिस्ट्रिक्ट को जो है अजय दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। सूरजमल जो है ना जाटों का जाट कम्युनिटी जी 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 जाट। और ये कितना एकड़ में फैला हुआ? ये 45 एकड़ में है, और ये जो आप झूला देख रहे हो ये नूर जा का झूला हुआ करता था। नूर जा जी, ये नूर जा को फौरन से गिफ्ट में मिला था। जब मुगलों की राजधानी आगरा से दिल्ली शिफ्ट हुई थी, तब यहाँ की थर्ड पीढ़ी महाराज जवाहर सिंह ने अपनी पिता का मौत का बदला मुगलों से लिया और दिल्ली फोर्ट पे अटैक किया था, और अटैक करने के बाद वहाँ से झूला जीत कर लेके आए, इसको वहाँ से पीसीज में ला के यहाँ असम्बल कर दिया गया था। पूरा जो है संगमरमर पे, संगमरमर का है, और इस पर कुछ लेख लिखे हुए हैं वो अरबी भाषा में है, वो आपको ऊपर से दिखाई देगा। होता है नीला मुगम नग जो अपन लोग अंगूठियों में पहनते हैं, उस तरीके के नग से सिंगल स्टोन में उस प्रतिमा को तराशा गया है, उसे इंग्लिश में बोलते हैं अगेट, ये अफगानिस्तान स्टोन होता जो है हकीकी स्टोन से बनी सिंगल स्टोन में ये प्रतिमा है। हकीकी की स्टोन होता है नीला मुगम नग जो अपन लोग अंगूठियों में पहनते हैं, उस तरीके से नग से ये सिंगल स्टोन में इस प्रतिमा को तराशा गया है। इसमें पांच दर्शन जो हैं दर्शाए हुए हैं, कंधों पे जो बैठे हुए हैं वो राम लक्ष्मण हैं, और ये हाथ पे जो है संजीवनी बूटी है, नीचे जो है ये पाताल देवी ऐसे यही रावण लेके गया था, और जिस पे ये चोला छड़ा हुआ है ये हनुमान जी का छोटा स्वरूप है। हनुमान जी तब संजीवनी बूटी लेकर आ रहे, तब रास्ते में भरत जी ने ब्रह्म बाण चलाया था, ये ब्लैक कलर का निशान ये उस तीर का दर्शाया हुआ है, और ये ऐसे उनकी नशे दर्शाई हुई है। ऐसे करके इस प्रतिमा में जो है पांच दर्शन एक साथ दर्शाए हुए। पहले सावन का महीना आता है, फिर भादों का आता है, सावन में वहाँ रहते थे और भादों में यहाँ बैठा करते थे, और इसमें बैठ के बारिशों का लुत्फ उठाया करते थे। और ये जो सफेद आप ये मुगल बादशाह के बच्चों का मदरसा हुआ करता था, इसको भी महाराज जवाहर सिंह 1768 में दिल्ली फोर्ट अटैक करने के बाद आगरा फोर्ट अटैक किया था, तब इस मदरसे को वहाँ से जीत कर लेके आए थे। इस मदरसे को पीसी बाई पीसी उखाड़ा गया था, हर एक पीस उखाड़ा उस पर नंबर डाला, हर एक पीस उखाड़ा उस पर नंबर डाला, वहाँ से जो गेट हो गया ब्लैक कलर की
बचे हुए और इन्हें ठोक के पूरा की पूरा नजर से यहाँ से पकड़ लिया। বলে মনরে তমখা পারি বানে আতরাব মনরে নিরাখা আহি বানে নাকি বলে মনরে তমখা পারি বানে আতরাব মনরে নিরাখা হারো তিনি খার যেন তুমি পূর্ণিমা মানবীন হয় যেন লক্ষ্মী প্রতিমা হারো তিনি খার যেন তুমি পূর্ণিমা মানবীন লক্ষ্মী প্রতিমা নি চোখে দেখা বলয় পুতুলির মূরতে আসু হৃদয় পাথর ফালে আসে তোর চকু কয় বাকি কথা কিনি কবলে কই থর নি চোখে দেখা বলয় পুতুলির মূরতে আসু হৃদয় পাথর ফালে আসে তোর চকু কয় বাকি কথা কিনি কবলে কই থর আরে ইয়াহ পে ব্রিটিশ ও মোগল কো নি আ পায় ইয়ে কারণ আদা মোগল তো ইয়াহ আ নাই পায় থে ব্রিটিশ কারণ কম্পানি ও নে ইসকো चारों तरफ से घेर लिया था। तब शासक थे जसवंत सिंह 1804 उनका शासनकाल रहा था उसके दौरान इसे घेर लिया गया था फोर्ट को पर ये ब्रिटिश कंपनी कभी इसे हासिल नहीं कर पाई थी। उसका कारण रहा था कि वहाँ के जो जनरल मेजर थे उनका नाम था लॉ मेयर उन्होंने यहाँ उन्होंने किसी से किसी ने उनसे कहा था कि भले ही आपने डीप फोर्ट को घेर लिया है कि आप भरतपुर कभी हासिल नहीं कर सकते तो फिर उन्होंने ऐसा कहा कि जब दीप को घेर सकते हैं तो भरतपुर क्या है। तो वहाँ भरतपुर जाने की तैयारी की और भरतपुर फोर्ट में उन्होंने अटैक किया और अटैक करने के बाद वहाँ से हारने के बाद और फिर ये दीप फोर्ट भी छोड़ के चले गए और भरतपुर फोर्ट भी छोड़ दिया। किसके द्वारा ये महाराज सूरतमल इनका शासनकाल 1756 से 1763 रहा था। ये जसवंत सिंह का शासनकाल है 1804 से और उनका जो भी पीरियड टाइम रहा था वो तब तक का ये सारी जो है घटना है। इनको पित्रा ड्यूरा शैली के नाम से जाना जाता है। इन्हें इलेबर्ग के भी नाम से जाना जाता है। इनकी स्टार्टिंग रोम से हुई थी। सन 1600 शताब्दी में ये आर्ट इंडिया में आया था। ये जो है बिल्डिंग का फर्स्ट पार्ट ये जो है बिल्डिंग का फर्स्ट पार्ट है 1722 में महाराज बदन सिंह ने इसको बनवाया था। ये पैलेस महाराज ने अपनी दासियों के लिए दे दिया था। दासियों का जो भी फंक्शंस हुआ करता था वो यहाँ अरेंज किया करती थी। अभी इसका नाम हृदय भवन है और इस पार्ट का नाम जो है सूरज भवन रख दिया गया था। আহি বানে নাহি বলে মনরে তমখা পারি বানে আতরাব মনরে নিরাখা আহি বানে নাহি বলে মনরে তমখা পারি বানে আতরাব মনরে নিরাখা হারো তিনি খার যেন তুমি পূর্ণিমা মানবীন হয় যেন লক্ষ্মী প্রতিমা হারো তিনি খার যেন তুমি লক্ষ্মী প্রতিমা নি চোখে দেখা বলয় পুতুলির মূরতে আসু হৃদয় পাথর ফালে আসে তোর চকু কয় বাকি কথা কিনি কবলে কই থর নি চোখে দেখা বলয় পুতুলির মূরতে আসু হৃদয় পাথর ফালে আসে তোর চকু কয় বাকি কথা কিনি কবলে কই থর আহি বানে নাহি বলে মনরে তমখা পারি বানে আতরাব মনরে নিরাখা আপনার
আপোনালোকক আমি দেখুৱালো কিমানখিনি পাৰো কিমানখিনি পাৰো আসলতে আৰু বহুত ডাঙৰ লোকেশন এটা আগুৰি আছে বহুত ডাঙৰ হয় প্যালেসটো আপোনালোকে কেতিয়াবা ৰাজস্থানত ফুৰিব আহিলে ইয়াতে নিশ্চয় আহিব বহুতে ভাল পাব চাই পেলাই আৰু আমি এতিয়া চাই হোৱাই নাই অকণমান অকণমান চালোঁ আৰু এতিয়া চাবলৈ আছে গতিকে আপোনালোকক যিমানখিনি পাৰোঁ দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিম গতিকে আপোনালোকে ভিডিঅ'টো শেষলৈকে চাই থাকিব ये क्या था वो अंदर दीवाने खास दीवाने आम अच्छा यहाँ इस स्टेज पे महाराज की चेयर लग जाया करती थी हाँ। ये जो ब्लैक कलर के आपको हुक दिख रहे हैं इनमें टेंट बन जाया करते थे हाँ। आम लोगों की सुनवाई जो है यहाँ से किया करते थे अच्छा दीवाने खास और दीवाने आम সো গাইজ এতিয়া আমি যিটো চালোঁ সেইটো আচলতে এটা মিউজিয়াম টাইপৰ হয় মানে তাত বহুত ধৰণৰ তেওঁলোকৰ ৰজাসকলৰ তেওঁলোকে সংৰক্ষণ কৰি ৰাখিছে কিন্তু ইয়াত ভিডিঅ' এলাও নাই বা ফটোজ এলাও নাই সেইকাৰণে আপোনালোকক দেখুৱাব নোৱাৰিলোঁ আৰু এতিয়া আমি সোমাম কেশৱ ভৱন আৰু ইয়াতে ভৱনবিলাকৰ নাম হয়তো মাহৰ নামেৰে দিছে নহ'লে শ্ৰীকৃষ্ণ ভগৱানৰ নামেৰে দিয়া আছে যিহেতু তেওঁলোক শ্ৰীকৃষ্ণৰ ভক্ত আছিলে জাত ৰজাসকল গতিকে তেওঁলোকেৰে সেই নামেৰে নামাকৰণ কৰিছিলে जो पानी का कनेक्शन है वो गोपाल भवन के नीचे से होके और बारादरी से क्रॉस करके ये रूप सागर में आता है और जब ये रूप सागर फुल हो जाता है तो पानी ऑटोमेटिक फोर्ट की तरफ जाने लग जाता है। इसका जो पानी है वो गुड़गांव कैलान नहर से आता है। इसको बोलते हैं केशव भवन बारादरी। इसके ये जो पिलर्स हैं अंदर से हॉलो हैं जिनमें अष्ट धातु की पानी की लाइन्स डली हुई हैं और ये इसमें लगभग 350 फाउंटेन्स हैं। इसकी जो छत है वो डबल छत है जिसकी छत में अष्ट धातु की मोटी मोटी बॉल्स पड़ी हुई हैं। जब महाराज साहब सामने इस बरामदे में बैठा करते थे तब उसी पानी के टैंक से पानी का प्रेशर छोड़ा जाता था। प्रेशर से वो जो बॉल्स हैं आपस में एक दूसरे से टकराती थी और टकराने के बाद इन पिलरों में से ऐसे आवाज़ें आती थी कि ऐसे जानो कि सावन भादों में जैसे बादल गड़गड़ाने की आवाज़ इन पिलरों में से आती थी। और इन फाउंटेन का वर्क क्या था, इनसे चारों तरफ कलर पर्दे बन जाए करते थे। एक्चुअल में किसी को ये नहीं पता होती थी कि महाराज साहब के साथ में अंदर कौन कौन बैठा हुआ है, इसलिए इसका नाम केशव भवन बारादरी रखा हुआ है। उनके मिलने चाहने वाले जो है यहाँ पर्सनल मीटिंग जो है यहाँ अरेंज किया करते थे। अभी पानी नहीं है मतलब अभी पानी सैलो और डीप दोनों। ये स्विमिंग पूल है और ये है रेसलिंग हाउस। अंदर मना है इसलिए बाहर से थोड़ा दिखा रही हूँ आप लोगों को। सो इतिया मैं हुमायसू रोजार जितु থকা ভৱন আছিলে সেইটোত কিন্তু ইয়াত ভিডিঅ' ক্লিপ এলাও নাই সেইকাৰণে অকণমান লৈছোঁ। এইখন হৈছে তেতিয়াৰ দিনৰ ডাইনিং টেবুল আৰু ইয়াতে পাখা খেল খেলিছিলে ৰজাসকলে তেতিয়া। আৰু এয়া হৈছে বেডৰুম আৰু ইয়াত যিবোৰ ফাৰ্নিচাৰ দেখিছে বিশেষকৈ বিছনাখন হৈছে ৰূপেৰে বনোৱা আৰু মেক্সিমাম ফাৰ্নিচাৰ ৰূপেৰে বনোৱা হয়। চ' অকণমান আপোনালোকক দেখুৱাই দিছোঁ। भैया ने आज बहुत अच्छे से हम लोगों को घुमाया और फोर्ट के बारे में भी बहुत कुछ बताया। सो बहुत अच्छा लगा सर। भैया आप एक बार आपका नाम और कॉन्टेक्ट नंबर बता दीजिए। मेरा नाम मैम लोकेश कुमार यानी जनमेल दी। हाँ मेरा जो कॉन्टेक्ट नंबर है वो 7240449472। आप लोगों को मैं स्क्रीन पे भी लिख दूंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको नंबर मिल जाएंगे। आप जब भी यहाँ पे घूमने आए भैया को कॉन्टेक्ट कीजिए। बहुत अच्छे से घुमाया है, बहुत अच्छा लगा, सारा स्टोरी हमें बताया है। तो थैंक यू सो मच भैया। सो गाइज आप
আপোনালোকক গোটেইখিনি দেখুৱালোঁ যিমানখিনি পাৰোঁ, আৰু কিছুমান এৰিয়াত মানে ভিতৰত ভিডিঅ' এলাউ নাই, গতিকে সেইখিনি দেখাব নোৱাৰিলোঁ। কিন্তু খুবেই বেছি ধুনীয়া এটা পেলেচ, হিট পেলেচ। আপোনালোকে নিশ্চয় আহিব যেতিয়া ৰাজস্থান ফুৰিবলৈ আহে, আপোনালোকে ভৰতপুৰত আহিব। ভৰতপুৰৰ পৰা 35 কিলোমিটাৰ আঁতৰত, মানে ভৰতপুৰ পোৱাৰ আগতে যদি আপোনালোকে দিল্লী ছাইডৰ পৰা আহে তেতিয়াহ'লে 35 কিলোমিটাৰ আগতে পাব। গতিকে খুব ধুনীয়া এটা পেলেচ হয়, আপোনালোকে নিশ্চয় আহিব, আমাৰ খুবেই ভাল লাগিল। আৰু মিনিমাম 2 ঘণ্টা হাতত লৈ আহিব। চ' এতিয়া আমি ইয়াৰ পৰা ওলাম, গতিকে ভাবিছোঁ ভিডিঅ'টো ইমানতে সামৰণি মাৰোঁ। যদি সেই ভিডিঅ'টো চাই ভাল লাগিল তেনেহ'লে লাইক কৰিব, কমেণ্ট কৰিব, যিমান পাৰে শ্বেয়াৰ কৰিব। আৰু নেক্সট ভিডিঅ'ত আপোনালোকক নিশ্চয় লগ পাম। গতিকে আজিলৈ ইমানেই, থেংক ইউ চ' মাছ, বাই বাই, টেক কেয়াৰ, লাভ ইউ অল। আৰু এটা কথা, যিসকল নতুন আলহী আছে তেওঁলোকে আমাৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ একেবাৰে নাপাহৰিব, আৰু কাষতে থকা বেল আইকনটো অন কৰি ল'ব। থেংক ইউ চ' মাছ।